दुबई में फैसिलिटीज मैनेजमेंट सेक्टर में काम कर चुके हैं और जीसीसी रिटर्न कैंडिडेट के लिए बेहतरीन मौका आ चुका है। UCWF फैसिलिटीज मैनेजमेंट सर्विसेज LLC दुबई के लिए क्लाइंट इंटरव्यू 25 जून 2026 को दिल्ली में कंडक्ट किया जा रहा है। कंपनी को अर्जेंटली चाहिए इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन, सैलरी 1800 से 2200 AED प्लस ओवरटाइम। AC टेक्नीशियन, सैलरी 2000 से 2500 AED प्लस ओवरटाइम। AC टेक्नीशियंस के लिए स्प्लिट AC, VRF, VRV और डक्ट सिस्टम का एक्सपीरियंस होना जरूरी है। HVAC टेक्नीशियन, सैलरी 2000 से 2500 AED प्लस ओवरटाइम। ध्यान रहे इस रिक्वायरमेंट में सिर्फ GCC रिटर्न कैंडिडेट्स ही अप्लाई कर सकते हैं। नॉर्मल मेडिकल होगा और एम्प्लॉयमेंट वीजा कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। ड्यूटी 11 घंटे प्लस 1 घंटा एडिशनल वर्क शेड्यूल के साथ रहेगी। अगर आपके पास फैसिलिटीज मैनेजमेंट का गल्फ एक्सपीरियंस है और आप दुबई की एक रेप्यूटेड कंपनी के साथ अपना करियर आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो अपना अपडेटेड CV और डॉक्यूमेंट्स तुरंत हमें भेजिए। और हाँ, इसी तरह की लेटेस्ट गल्फ जॉब रिक्वायरमेंट्स के लिए जॉब्सविंड को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करें और QR कोड स्कैन करके हमारा ऑफिशियल WhatsApp चैनल जरूर ज्वाइन करें।